कि पहाड़ों से एक आवाज आई थी। ये कहानी दादी ने सुनाई थी। एक परी रहती थी बादलों में, एक लड़का गिना जाता था पागलों में। कहता था बादलों से कोई आने वाला है, जमीन पर उतरकर मेरी सांसों में समाने वाला है। उसे बिना देखे इजहार करता हूँ, कहता था मैं उसे खुद से भी ज्यादा प्यार करता हूँ। इतना सब सुनकर परी ने जमीन पर आने की ठानी। माँ ने रोका, बाबा ने समझाया, पर किसी की एक न मानी। रात का वक्त चारों तरफ अंधेरा था, रोशनी के नाम पर बस चांद सा बसेगा। अब चांद से याद आया कि चांद की रोशनी भी तो फीकी पड़ जाएगी जब वो उतर कर मेरी छत पर आएगी। तो कहानी ने नया मोड़ लिया। परी ने प्यार की खातिर हाथों से रिश्ता तोड़ लिया। कहीं मैं सपना तो नहीं देख रहा, ये मेरे सामने कुछ बोलता क्यों नहीं, इस तरह चुप्पी साधे क्यों नहीं। फिर उसने कहा कि माँ बाबा घर बार सब छोड़ दिया मैंने, बहुत ख्वाब सजाए थे, काफ़ी ऊंचा उड़ना था, सब तोड़ दिया मैंने। आज से मेरे किस्मत के ताले की चाबी तुम हो, बेचैन सी मेरी धड़कन की बेताबी तुम हो। मेरा सुख दुख हंसना रोना सब तुम पर निर्भर करता है, चेहरे की खिलखिलाहट हो या पल के गुजरना सब तुम पर निर्भर करता है। उसके बाद दुनिया बदली, वक्त बदला, बदला ये संसार सारा। प्यार की कसमें वादे झूठे निकले, झूठा निकला प्यार सारा। अब मोहब्बत से नहीं उसे गालियों से पुकारता, गालियों से बस नहीं चलता तो कभी हाथों से मारता। दर्द में कराती रोती बिलखती किसे पुकारती हूँ, अफसोस होता फैसले पर अपने जब भी शीशे में खुद को निहारती हूँ। उसकी कमियां निकालता है हर वक्त, कभी तो खुद को खोलती। इतना ही गुस्सा भरा है तेरे अंदर, कभी तो खुद को छोड़ दे। मेरी ये नज्म सुनकर मोहब्बत से इंसाफ कर देना।